So suppose in the trial balance we have equity share capital 10 lakhs, general reserve 8 lakhs and securities premium or share premium 3 lakhs. Okay, suppose this is the part of what? Trial balance. Now at the meeting of board of directors, it was decided to allot one fully paid bonus share against two shares held by the members. Trial balance contains equity share capital 10 lakhs, general reserve 8 lakhs, securities premium or share premium 3 lakhs. Now at the meeting of the board of directors, okay, here on the screen, adjustments we are doing, right? On the screen, at the meeting of the board of directors, it was decided to allot one fully paid bonus share against two shares held by the members. Against two shares, one bonus share will be issued. That has been decided at the meeting of the board of directors. But no effect has been given to the same. So, entries have not been passed. Now, directors decided to use share premium fully for this purpose. For the purpose of this bonus, use share premium to the full extent. First of all, if nothing is given, equity shares are considered to be worth rupees 10 each, face value. In absence of information, equity shares are considered to be of rupees 10 each. Preference shares and debentures are considered to be worth 100 each. Debentures and preferences, if nothing is given, then this is the assumption. So, if my trial balance says equity share capital is 10 lakhs, assuming each share to be of rupees 10 each, I must be having how many shares? 1 lakh shares of 10 each, so 10 lakhs. Now, two share ke samne, you have to give one share as bonus. If you hold two shares, you will get one bonus share. So, if you have 1 lakh shares, 50,000 bonus shares have to be given of rupees 10 each. So, 50,000 bonus shares of 10 each. So, 50,000 into 10, 5 lakhs. So, mujhe uske liye 5 lakhs reserves use karna hai. अब ये किसमें से यूज करूं? तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैव डिसाइडेड टू यूज शेयर प्रीमियम फुली. तो 3 लाख आउट ऑफ दिस 5 लाख दैट इज रिक्वायर्ड फॉर बोनस आई विल पिक फ्रॉम देयर शेयर प्रीमियम एंड रिमेनिंग 2 लाख आई विल टेक फ्रॉम जनरल रिजर्व. सो फार सो गुड. यस, दो इन शेड्यूल 1A. नाउ अर्लियर माय नंबर ऑफ शेयर्स वर 1 लाख, 50,000 more issued as bonus shares. So under share capital heading, I will have to write what? 1,50,000 equity shares of rupees 10 each fully paid. Okay. And also a note. Okay, of the above, 50,000 shares were issued as fully paid bonus shares by capitalizing reserves. Then under reserve and surplus, I will have 6 share premium opening balance less used for issue of bonus shares. Then general reserve, I have opening balance 8 lakhs. Trial balance, it was 8 lakhs. Out of which, for bonus, how much have we issued general reserve? 2 lakhs. So utilized for bonus issue 2 lakhs. So remaining 6 lakhs. So total will be 6 lakhs. This is the different effect to be given in the various schedules. These are the effects to be given in various schedules. Fine? Yes, sir. Write down. The first 14 one.
Move ahead. Now, trial balance as on 31st March 99. Remember this date? Okay. Now, in this trial balance, we have motor car at cost. Why not at WDV? Automatically, the rings in your mind, your bell should ring, that if any fixed asset is at cost, then whatever depreciation we have provided till today is accumulated in a separate account called provision for depreciation account. Yeah? So if motor car is at cost, then in the trial balance there must be provision for depreciation account. Normally, a motor car should be at WDV. Any asset should be in our books at the book value, which is WDV. After deducting depreciation. If it is still appearing at cost, then after aaj tak uspe depreciation jo kiya kidhar hai, to wo humne alag account mein jama karke rakha hai. That account called provision for depreciation. Now, we have provision for depreciation on car on 1st April 98 40,000. Date. Compare. This is depreciation. Provision for depreciation account balance represent depreciation of this year ki depreciation till date. Aaj tak jo bhi depreciation hua. Lekin ye kab tak ka depreciation? Beginning of this year tak. In short, ye last year tak ka depreciation hai. Ye kahan tak ka depreciation hai? Last year tak ka depreciation hai. इस साल का रेवेन्यू प्रोवाइड करना बाकी है. कोई आपसे पूछे WDV क्या है, तो कॉस्ट माइनस आज तक का डेप्रिसिएशन. कॉस्ट माइनस आज तक का डेप्रिसिएशन विल गिव यू WDV. तो करंटली इस साल का डेप्रिसिएशन अभी तक प्रोवाइड हुआ है कि नहीं हुआ है? नहीं हुआ है. और WDV कितनी है? 1 लाख 40 माइनस 40. फिर इन माई ट्रायल बैलेंस देयर इज एन अकाउंट कॉल्ड मोटर कार सेल्स अकाउंट. भाई ये क्या है? मेरे ट्रायल बैलेंस में एक अकाउंट दिख रहा है मोटर कार सेल्स अकाउंट. तो ये है क्या? क्या मालूम? एडजस्टमेंट्स से मोटर कार सोल्ड ऑन 1st April 98, वेरी फर्स्ट डे ऑफ द ईयर मोटर कार वॉज सोल्ड. इट वॉज परचेज ऑन 1st April 96, 2 years बैक. 1st April 96 एंड सोल्ड फॉर ऑन 1st April 98. It was purchased 2 years ago for 30,000. And depreciation at the rate 20% was provided on that car. Don't read what is written ahead. Suppose wo nahi likha hota. Sirf itna likha hota, depreciation is 20% on the car. Straight line method or WDV method? आगे का पढ़ने की जरूरत ही नहीं है. सिर्फ इतना लिखा होता तो क्या मानते हम? कुछ नहीं बोला तो हम क्या मानते? छोड़ो, हम इतने टाइम से इतने सालों से फाइनल अकाउंट्स कर रहे हैं. कुछ नहीं बोला तो हम कौन सी मेथड फॉलो कर रहे हैं? ट्रायल बैलेंस में जो अमाउंट होता था 11th स्टैंडर्ड 12th स्टैंडर्ड में, ट्रायल बैलेंस में जो एसेट की अमाउंट होती थी वो उसकी कॉस्ट होती थी या डब्ल्यूडीवी होती थी? तो फिर हमको डब्ल्यूडी बोला होता सीधा उस पर कर डालते थे. तो कुछ नहीं बोला तो मेथड इज ऑलवेज डब्ल्यूडीवी मेथड. ठीक है, फिर आगे बोल दिया वो अलग बात है कि डेप्रिसिएशन भी प्रोवाइडेड ऑन डब्ल्यूडीवी ऑफ द मोटर कार एट 20% फॉर द ईयर 98 99. इज विच ईयर? करंट ईयर इज ना 1st April 98 से 31st March 99. करंट ईयर का डेप्रिसिएशन अभी तक प्रोवाइड हुआ नहीं, ये तो मुझे यहां से पता चल गया क्योंकि एक्यूमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट है ये. प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन में आज तक का डेप्रिसिएशन दिखता है, खरीदा से लेके अभी तक का. बट ये सिर्फ ओपनिंग तक ही का है, टिल लास्ट ईयर ही है. मतलब इस साल का डेप्रिसिएशन अभी तक हुआ नहीं है, वो हम पहले भी समझ गए थे. नाउ ये जो है ना, ये कार, इसे हमने कब खरीदा था?
1496 कितने में खरीदा था? बेचा कब? 14 कितने में बेचा? वो मल्टीज का सेल्स अकाउंट ट्रायल बैलेंस में दिख रहा है, तो वो सेल 21300 में किए, ठीक है। नाउ पहले ये सेल की स्टोरी खत्म करते हैं। दो साल पहले खरीदा था 30,000 में, फिर पहले 96-97 का डेप्रिसिएशन किया होगा 20% 6,000, तो WDV बची 24, फिर 97-98 का डेप्रिसिएशन किया 24,000 पे 20% WDV मेथड, तो इस साल के स्टार्टिंग में 19,200, दो साल के बाद जब बेचा ना वेरी फर्स्ट डे ऑफ दिस ईयर, तब वैल्यू बची थी 19,200 और बेच के मिला कितना है? 21,300 बेच के ज्यादा मिला है, सो इट्स अ प्रॉफिट ऑफ 2,100, बराबर है। एक बात प्रॉफिट हुआ है। दूसरा सवाल, इस कार पे जिसको बेचा उस पर आज तक मैं कितना डिप्रिंट कर चुका हूं? दिस प्लस दिस कितना कर चुका हूं? 10,800, बराबर है कि नहीं? एसेट की ओपनिंग WDV क्या थी? वहां हाँ WDV पूछा मैंने, कॉस्ट 140 थी, लास्ट ईयर तक 40 डेप्रिसिएशन हो चुका है, ये मैंने आपको पढ़ते पढ़ते भी बताया था, वन ने, बराबर है। तो साल के स्टार्टिंग में WDV क्या थी? 1,00,000 to 1,40,000, उसमें से एक मशीन इस साल बेच दी है कितने WDV का? तारीख क्या है ये? तो 1498 वाला WDV बताओ मेरे को, ये 19, तो फिर कितने WDV का बच गया है? साल के स्टार्टिंग में 1,00,000 WDV का एसेट था, उसमें से 19,200 WDV का एसेट बेच दिया, कितने WDV का एसेट बचा है? ये क्यों किया? क्योंकि जो बच गया है उस पर इस साल का 20% डिफरेंट प्रोवाइड करना है, ये 80,800 जो बच गया है उस पर इस साल का डिफरेंट भी तो करना है। अंडरस्टूड? आर ऑल दीज कैलकुलेशंस क्लियर? एंड नाउ आपको तो मालूम है प्रेजेंटेशन कैसे होता है, अब आप हेल्प करेंगे। एसेट मोटर कार ओपनिंग कॉस्ट क्या थी और ओपनिंग डेप्रिसिएशन क्या था? तो ओपनिंग WDV 1,00,000, इस साल कुछ खरीदा है बेचा है तो ये कॉस्ट है, तो बेचा उसकी कॉस्ट हटाओ तो कितने कॉस्ट का बच गया? अच्छा जो बेचा उसकी डेप्रिसिएशन हटाओ, जो बेचा उस पर आज तक हम दो बार डिपेंड कर चुके थे और मैंने टोटल भी लिख के बता दिया है कि वो टोटल, तो जो डेप्रिसिएशन में से जो बिक गया उसकी डिप्रेशन हटाओ, अच्छा जो बच गया उस पर इस साल और डिप्रेशन करेंगे कितना है? वो भी कैलकुलेट करके रखा है 16, तो अब डेप्रिसिएशन में 40,000 माइनस 10,800 का बिक गया और जो बच गया उस पर प्लस 16,160 और डेप्रिसिएशन 45। एंड गाइस ये 110 माइनस ये 6464। और कोई शेड्यूल में कुछ दिखाना है? अदर इनकम्स में प्रॉफिट ऑन सेल ऑफ मोटर कार 2,100। और कोई शेड्यूल में कुछ दिखाना है? 12 शेड्यूल 12 डेप्रिसिएशन एंड अमोर्टाइजेशन में करंट ईयर का डिप्रेशन कितना भाई? 16,160, ठीक है। तो आंसर में ये सब शेड्यूल्स में ऐसे ऐसे इफेक्ट आएंगे फॉर विच दिस वाज द कैलकुलेशन रिक्वायर्ड। फर्स्ट
ready? Are we ready for the next one? Now, in the trial balance, suppose preference share capital is 40,000. Preference share redemption is appearing in the trial balance 44,000. And we have share premium and general reserve in the trial balance. These are reserves and surplus. Now, preferences were redeemed at 10% premium. But no entries were recorded in the books for giving effect, except the payment to preference shareholders was debited to preference share redemption account. Stop. Preference shares were redeemed, repaid. Redeem means? At 10% premium. How much was the preference share capital? 40,000. 10% premium extra pay karke repay kar diya. To total kitna pay kiya? Likha hai ki uski koi entry nahi ki hai, khali jo payment kiya tha, wo humne entry pass kar di hai, debited to preference share redemption account. To ye jo payment kiya tha, uski entry ki preference share redemption to cash bank. Correct? Now, how many know the rules of preference share capital redemption? How many are from the CFC route? They had this chapter called redemption of preferences. And those who were graduates, unko to thai. In short, sabko aana chahiye. रूल ये है कि जितने फेस वैल्यू के प्रेफरेंस शेयर्स आप रिडीम कर रहे हो, 40,000 फेस वैल्यू के प्रेफरेंस शेयर्स आप रिडीम कर रहे हो, या तो उतना न्यू इशू करो या उतना डिविजिबल प्रॉफिट में से सीआरआर में ट्रांसफर करो. कितने फेस वैल्यू के प्रेफरेंस शेयर्स आप रिडीम कर रहे हैं? कहीं लिखा है उसके सामने हमने नए शेयर इशू किए? देखो, या तो आप न्यू इशू करो या डिविजिबल प्रॉफिट यानी फ्री रिजर्व्स में से सीआरआर में ट्रांसफर करो. अब न्यू इशू तो किया नहीं है 40,000 का, तो हमको डिविजिबल प्रॉफिट में से सीआरआर में ट्रांसफर करना पड़ेगा. इन दोनों में से डिविजिबल प्रॉफिट कौन सा है? जो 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 मैं चाहूं तो शेयर होल्डर्स को डिविडेंड की तरफ बांट सकता हूं, ऐसा रिजर्व कौन सा है? तो जनरल रिजर्व में से मुझे 40,000 निकाल के सीआरआर नाम के रिजर्व में ट्रांसफर करना पड़ेगा. जितने फेस वैल्यू के एफईपीएसएस फेस वैल्यू प्रेफरेंसेस रिडीम, या तो उतना पीएनआई यानी प्रोसीड्स ऑफ न्यू इशू होना चाहिए या टीसीआरआर होना चाहिए यानी ट्रांसफर टू सीआरआर होना चाहिए. फेस वैल्यू ऑफ प्रेफरेंस शेयर्स रिडीम्ड शुड बी इक्वल टू प्रोसीड्स ऑफ न्यू इशू प्लस ट्रांसफर फ्रॉम डिविजिबल प्रॉफिट टू सीआरआर. तो 40,000 फेस वैल्यू के रिडीम कर रहे हैं, न्यू इशू तो है नहीं, तो 40,000 सीआरआर में ट्रांसफर करने का पड़ेगा फ्रॉम डिविजिबल प्रॉफिट. और हमारे पास ट्रायल बैलेंस में डिविजिबल प्रॉफिट सिर्फ एक है जरूर. अब आते हैं कि हमने 4,000 एक्स्ट्रा भी पे किया प्रीमियम ऑन रिडम्पशन, वो एक्स्ट्रा पे कर दिया कंपनी ने उनको, तो कंपनी के लिए लॉस है, वो लॉस भी तो राइट ऑफ करना पड़ेगा. वो लॉस किसके अगेंस्ट राइट ऑफ करेंगे? पीएनएल है किधर मेरे पास? ट्रायल बैलेंस में. सिक्योरिटी प्रीमियम से नहीं कर सकते? एग्जैक्टली. Guys, ये वो बुक है जो फाउंडेशन के स्टूडेंट्स को हमने दी थी और उससे पढ़ाया था. उसमें थियोरी में कुछ लिखा है, क्या लिखा है देख लेते हैं. लिखा है कि ये जो सिक्योरिटीज प्रीमियम है सेक्शन 52 ऑफ कंपनीज एक्ट बोलता है, सिक्योरिटीज प्रीमियम सिर्फ ये काम के लिए हम यूज कर सकते हैं. डी पॉइंट देखा,
यूज कर सकते हैं प्रीमियम को राइट ऑफ करने के लिए ऑन डिडक्शन। हाउएवर यहां क्या लिखा है कि कुछ क्लास ऑफ कंपनीज एज पर सेक्शन 133 हुज फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स कंप्लाई विद अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स प्रिस्क्राइब फॉर देम, अगर वो अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स जो उनको अप्लीकेबल है वो फॉलो करते हैं तो दे कांट यूज सिक्योरिटीज प्रीमियम फॉर B&D। अगर कुछ नहीं बोला तो हमें क्या मानना पड़ेगा? फॉलो तो करना ही पड़ता है, कंपलसरी है, मैंडेटरी है, चॉइस है ही नहीं, और फॉलो कर रहा है तो सिक्योरिटीज प्रीमियम यूज नहीं कर पाएंगे, तो ये लॉस भी जनरल रिजर्व से ही जाएगा। ठीक है, ये सेक्शन 52 था कंपनीज एक्ट का, क्लियर है? तो हमारे शेयर कैपिटल में से प्रेफरेंस शेयर कैपिटल तो रीपे हो गया तो नील हो जाएगा। रिजर्व एंड सरप्लस में मेरे पास CRR में पहले कुछ नहीं था लेकिन अभी अभी जनरल रिजर्व से 40,000 CRR में ट्रांसफर किए। सिक्योरिटीज प्रीमियम कोई यूज नहीं किया उसका, जनरल रिजर्व ओपनिंग बैलेंस था, CRR में ट्रांसफर भी किया और प्रीमियम ऑन रिडम्पशन राइट ऑफ करने में भी यूज किया। कितना यूज किया? 4,000 प्रीमियम ऑन रिडम्पशन एंड CRR में ट्रांसफर भी किया 44 गया 85 में से। दिस इज हाउ इट विल बी। If nothing is mentioned, accounting standards are mandatory, so companies will have to follow accounting standards. So in that case, if they are following, they can't use security screening for point B and D. D was this premium write-off करने के लिए।
इंटरेस्टिंग 17 दिस इज 18 ये कैसे हुआ ओके ट्रायल बैलेंस शोज अ बैंक लोन ट्रायल बैलेंस ऑल्सो शोज दैट वी हैव सम फिक्स डिपॉजिट विद द बैंक एंड अवर करंट अकाउंट बैलेंस इज 70,000 नाउ बैंक लोन इज सिक्योर्ड ऑन फिक्स डिपॉजिट विद द बैंक तो ये बैंक लोन वॉज टेकन अगेंस्ट द फिक्स डिपॉजिट एज सिक्योरिटी एट द एंड ऑफ द ईयर फिक्स डिपॉजिट मैच्योर्ड दिस फिक्स डिपॉजिट मैच्योर्ड प्रोसीज ऑफ द सेम टूगेदर विथ इंटरेस्ट फॉर 1 year एट 10% पर एनम वर यूज बाय द बैंक फॉर रीपेमेंट ऑफ लोन टूगेदर विथ इंटरेस्ट एट 12% पर एनम फॉर द सेम पीरियड and the net proceeds were credited by the bank in the current account the effect of the above transaction has not been given in the trial balance kya samjha ye bank loan liya hai fixed asset ke samne fixed asset kitna hai 240 at the end of the year ye fixed asset mature hua together with 10% interest to bataiye fixed deposit ka mujhe mila kitna 264 क्योंकि ये बैंक के लोन के अगेंस्ट सिक्योर था बैंक ने क्या किया वो 264 में से अपना बैंक लोन टुगेदर विद 12% इंटरेस्ट काट लिया 2 लाख प्लस 12% 224 देखो फिक्स डिपॉजिट अलोंग विद 1 year इंटरेस्ट एट 10% हो रहा है 264 तो ये 264 मैच्योरिटी अमाउंट है एफडी की क्योंकि इसके अगेंस्ट बैंक का लोन लिया था बैंक ने क्या किया वो फिक्स डिपॉजिट का 264 था ना विद इंटरेस्ट उसमें से बैंक ने अपना लोन का पैसा काट लिया विद 12% इंटरेस्ट काटा 2 lakhs प्लस 12% 24,000 तो 264 में से बैंक ने 224 काट लिया तो और 40,000 बैंक ने मेरे करंट अकाउंट में जमा कर दिया अब फिक्स डिपॉजिट है कि चला गया बैंक लोन है कि चला गया करंट अकाउंट में कितना बचेगा अभी 1,10,000 वो 40,000 बचा बैंक ने मेरे करंट अकाउंट में डाला ना तो मेरे करंट अकाउंट का बैंक बैलेंस विल नाउ बिकम 1,10,000 और कोई इफेक्ट कहां देना है बताओ इंटरेस्ट पेड फाइनेंस कॉस्ट में जाएगा फाइनेंस कॉस्ट का शेड्यूल ट्वेल्व डेप्रिशिएशन है 13 अदर एक्सपेंसेस 11 में गया फिर और क्या इंटरेस्ट रिसीव्ड अदर इनकम यानी 8 इंटरेस्ट रिसीव्ड कितना था 24,000 एफडी पे 10% और इंटरेस्ट पेड कितना था वो भी बैंक लोन पे 12% 24,000 ही था वो भी यस सो ऊपर लेसन नाउ देखो बैंक बैलेंस और एफडी दोनों का ओपनिंग बैलेंस ट्रायल बैलेंस में से उठा के पहले मैंने लिखा इंटरेस्ट अक्रूड बैंक लोन पे 12% एफडी पे 10% तो एफडी का 264 मिलना चाहिए बैंक में उसमें से अपना लोन का पैसा निकाल के बाकी का 40,000 मेरे करंट अकाउंट में डाल दिया लॉन्ग टर्म बोरिंग्स में बैंक लोन था उसमें इंटरेस्ट चढ़ गया और भी रिफे होके नील हो गया कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में एफडी था इंटरेस्ट आया 1 minute उसके बाद क्या हुआ नहीं उसके बाद मैच्योरिटी अमाउंट आ गया वो भी नील हो गया यस करंट अकाउंट भी कैश एंड कैश इक्विवेलेंट में ही होता है बैंक बैलेंस 70 था 40,000 नेट प्रोसीज ऑफ एफडी आके 110 हो गया अदर इनकम्स में इंटरेस्ट ऑन एफडी और फाइनेंस को एक्सपेंस में इंटरेस्ट ऑन बैंक लोन अंडरस्टूड सो वी द इफेक्ट्स आर स्प्रेड ओवर 4 डिफरेंट शेड्यूल्स 2A 5D 8 एंड 11
interest received on investments is net 5000. Net means before deducting DDS or after deducting. बात ये हुआ था कि हम इनकम हो या एक्सपेंस हो, पीएनएल में ग्रॉस दिखाते हैं, तो वी विल हैव टू शो इंटरेस्ट इनकम एज अदर इनकम एट व्हाट रेट, एट व्हाट अमाउंट, 6000. और मेरे को वो 5000 ही हाथ में आया. मेरी तरफ से मेरा 1000 जिसने मुझे इंटरेस्ट दिया उसने वो 1000 काट के मेरी तरफ से गवर्नमेंट को जमा किया. इट्स वेरी सिमिलर टू मेरी तरफ से गवर्नमेंट को टैक्स जमा हो गया, मतलब ये मेरी तरफ से एडवांस टैक्स चला गया. और एडवांस टैक्स कहाँ जाता है? शॉर्ट टर्म लोन्स एंड एडवांस, तो वैसे वो वहां जाएगा. इज दैट ओके? नेक्स्ट, इंटरिम डिविडेंड इज पेड, अगेन दिस इज नेट, टीडीएस इज 2000. तो इंटरिम डिविडेंड पेड हम कितना दिखाएंगे? 10000. कहां दिखाएंगे? अप्रोप्रिएशन में माइनस होता है वो. एंड ये 2000 जो पे करते हो हमने काटा ही, हमको सरकार को देना है. इट्स आउट लाइक आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, टीडीएस पेबल, सो अदर करंट लायबिलिटी. फास्ट,
क्वेश्चन टू, ओके क्वेश्चन नंबर टू, फॉलोइंग इज द ट्रायल बैलेंस ऑफ ओमेगा लिमिटेड एज ऑन 31st March X2, फिगर्स आर इन थाउजेंड्स ऑफ रुपीस, ओके यू हैव टू गो फॉर द मार्किंग्स राइट, कौन से शेड्यूल में जाएगा, लैंड एंड बिल्डिंग विल गो अंडर विच शेड्यूल, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट दैट इज 4A, प्लांट एंड मशीनरी ऑल्सो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट 4A, ट्रेड रिसीवर्स, ट्रेड रिसीवर्स नाम का ही एक हेडिंग है 5C, स्टॉक इन्वेंटरी मीन स्टॉक, स्टॉक का डेट देखिए और ऊपर ट्रायल बैलेंस का डेट देखिए, सो दिस इज विच स्टॉक देन, क्लोजिंग स्टॉक या क्लोजिंग स्टॉक, कहा क्लोजिंग स्टॉक इज नॉट 5A, 5A इज करंट इन्वेस्टमेंट, 5B, बैंक बैलेंस कैश एंड कैश इक्विवेलेंट इज 5D, एडजस्टेड परचेजेस, गाइस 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 एडजस्टेड परचेजेस 9A, फैक्ट्री के एक्सपेंस, अदर एक्सपेंस सो 13, एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंस, अदर एक्सपेंस सो 13, सेलिंग एक्सपेंस 13, डिबेंचर इंटरेस्ट, फाइनेंस कॉस्ट दैट इज फाइनेंस एक्सपेंस इज 11, इंटरिम डिविडेंड पेड, एप्रोप्रिएशन में जाएगा लेस होगा वहां, क्रेडिट साइड इक्विटी शेयर कैपिटल 1A, डिबेंचर्स लॉन्ग टर्म बोरिंग्स 2A, स्टॉप, अभी ये ना मुझे बताने की जरूरत ही नहीं पड़नी चाहिए थी कि हम जब भी 11 से अभी तक फाइनल अकाउंट्स में जब भी परसेंटेज देखते हैं हम कैलकुलेट करते हैं, तो 200 इज अ डिबेंचर उस पर 10%, 20, अब 20 डिबेंचर इंटरेस्ट पे करना है, हो चुका है क्या चेक करो, हाँ तो कुछ भी आउटस्टैंडिंग का लफड़ा नहीं है, नो हिडन एडजस्टमेंट, परसेंटेज देखा कैलकुलेट तो करना ही है, चेक करो, जनरल रिजर्व 1B, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट नो, एप्रोप्रिएशन अकाउंट में ओपनिंग बैलेंस आएगा, सिक्योरिटीज प्रीमियम 1B, सेल्स 7, ट्रेड पेबल्स 3B, जिनको याद नहीं है वो एक्चुअली ना सामने वो नोटबुक में लिखा है वो साइड में लेके बैठ जाते फॉर्मेट, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन 4A, सस्पेंस अकाउंट नहीं मालूम, सस्पेंस हो सस्पेंस है नहीं मालूम, कुछ भी हो सकते हो, पेंडिंग 1, ऑथोराइज कैपिटल ऑफ द कंपनी इज 40,000 शेयर्स ऑफ 10 ईच, ऑथोराइज कैपिटल बुक्स ऑफ अकाउंट्स में रिकॉर्ड नहीं होता है, बट डिस्क्लोजर रिक्वायरमेंट के हिसाब से हमें उसे डिस्क्लोज करना पड़ता है, किस हेडिंग में 1A, शेयर कैपिटल,
बट वो टोटल में नहीं गिनते. कंपनी ऑन द एडवाइस ऑफ द इंडिपेंडेंट वैल्यूअर विशेस टू रीवैल्यू द लैंड एट 360,000. ओल्ड वैल्यू इज व्हाट? 2,20,000. नाउ इट वांट्स टू रीवैल्यू इट एट 360. वन इफेक्ट विल गो इन 4A. दिस इज अपवर्ड रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट और डाउनवर्ड रिवैल्यूएशन. तो अपवर्ड रिवैल्यूएशन से फायदा होता है कि नुकसान? वो कहा जाता है गलत. नहीं गलत. नो रिवैल्यूएशन रिजर्व या रिवैल्यूएशन सरप्लस में जाता है, ऐसा डिप्रेशन चैप्टर में करवाया गया था. लोग ऑल दीज चैप्टर जो आप सीएफसी में कर चुके हो वो चैप्टर्स एज इट इज नहीं है, बट वो कहीं ना कहीं उसको कोई भी ना चैप्टर में यूज तो करना है. इफ एन एसेट इज रिवैल्यूड डाउनवर्ड्स तो लॉस विल गो स्ट्रेट अवे टू प्रॉफिट एंड लॉस, बट इफ द एसेट इज रिवैल्यूड अपवर्ड then the gain goes in revaluation reserve and revaluation reserve will be part of reserves and so 1B. Declared a final dividend 10% per annum on 2nd April X2. डिक्लेयर हो गया है कि प्रपोज्ड है तो उसका इफेक्ट देना है कि नहीं देना है? नहीं देना है. क्यों नहीं देना है? हमारा ट्रायल फाइनल अकाउंट्स का डेट है 31 मार्च X2 एंड ये उसके दो दिन बाद 2 अप्रैल X2 को हुआ है डिक्लेयर. सो नो इफेक्ट एट ऑल. ओके. Suspense account of 4,000 represents cash received from sale of some machine on 1st April X1. Some machine was sold on 1st April X1. Year ending is 31st March X2. Asset was sold on 1st April X1. So means with date, first day of the year. And some asset was sold or usko bech ke jo 4,000 mila tha. वो ये सस्पेंस अकाउंट में देखो लिखा है सर. सस्पेंस अकाउंट रिप्रेजेंट कैश रिसीव फ्रॉम सेल ऑफ सम मशीन. अनदर थिंग दिस मशीन हैज बीन सोल्ड अगेन. आई एम रिपीटिंग ऑन द फर्स्ट डे दैट इज रेलेवेंट क्योंकि पहले दिन ही बेच दिया था तो ये वाला मशीन जो बिक गया उसमें इस साल कोई डिप्रिशिएशन नहीं होगा. वेरी फर्स्ट डे पे बेच दिया. द कॉस्ट ऑफ दिस मशीन वॉज 10,000 एंड उसपे आज तक का एक्यूमुलेटेड डिप्रिशिएशन था 8,000. तो उसकी डब्ल्यू डी भी क्या थी? 2,000. और बेच के मिला कितना? तो 2,000 प्रॉफिट है. वो अदर इनकम में जाएगा. तो इसके इफेक्ट कहां कहां आएंगे मालूम है? एक तो प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट 4A और दूसरा अदर इनकम यानी 8. अदर एक्सपेंसेस होता है तो 13 होता है भाई. डेप्रिशिएशन टू बी प्रोवाइडेड ऑन प्लांट एंड मशीनरी एट 10% ऑन कॉस्ट 4A and 12. इफेक्ट 4A and 12. नाउ यू आर रिक्वायर्ड टू प्रिपेयर ओमेगा लिमिटेड बैलेंस शीट एज ऑन 31st March X2 एंड अ स्टेटमेंट ऑफ PNL विद द नोट्स टू अकाउंट्स फॉर द ईयर एंड 31st March X2 एज पर शेड्यूल 3. इग्नोर प्रीवियस ईयर फिगर्स एंड इग्नोर टैक्सेशन एज वेल. देखो ये लोग ऐसा बोलते हैं ना इग्नोर प्रीवियस ईयर फिगर, बहुत गुस्सा आता है. वैसे भी उन्होंने प्रीवियस ईयर का एक भी अमाउंट कहां दिया है? ट्रायल बैलेंस इस साल के साथ साथ प्रीवियस ईयर का भी दिया है क्या? दिया ही नहीं, मैं इग्नोर कैसे करूं? दिया ही नहीं है, इग्नोर कैसे करूं?
दिया हाँ जी मेगा लिमिटेड वेट ऊपर ट्रायल बैलेंस के ऊपर इफ यू रिमेंबर लिखा था रुपीज 10,000 तो मैंने वो भी लिख दिया इधर लेट्स मूव ऑन टू शेड्यूल्स सबसे पहले शेड्यूल वन है शेयर कैपिटल उसमें इंफॉर्मेशन में ऑथोराइज कैपिटल देना पड़ता है तो क्वेश्चन में ऑथोराइज कैपिटल दिया है पॉइंट वन में दिया है क्या लिखा है उधर Involved 40,000 shares of rupees 10 each 4 lakhs. So authorized में हम लिख दिए 40,000 shares of 4 each. कुछ नहीं बोला तो equity shares. अच्छा 4 lakhs है rupees in 1000 से इसलिए 400 लिखा. But remember ये token में गिनना. Then issued, subscribed, called and paid up. Trial balance में कितना है share capital? 3 lakh मतलब 30,000 shares of 10 each fully paid 3 lakhs हो गया और कोई जगह पर आपने 1A लिख के रखा है एडजस्टमेंट में या ट्रायल बैलेंस में 1A कहा है ट्रायल बैलेंस में एक जगह बने था एडजस्टमेंट में एक जगह बने था वो उनका सब इफेक्ट आ चुका इधर हाँ या ना चलो फिर ये 1A ऊपर कितना था वो 300 मैं ऊपर बैलेंस शीट में डाल रहा हूं देन मूव ऑन टू 1B व्हाट इज दैट रिजर्व्स एंड सरप्लस वन बी कहां लिखा है ट्रायल बैलेंस में जनरल रिजर्व कितना 130 उसमें कोई भी एडजस्टमेंट है उसमें कुछ हिस्सा लॉट ट्रांसफर किया या उसमें से कुछ यूज कर दिया बोनस देने के लिए वगैरह नहीं तो रिमेन्स एज इट इज दूसरा क्या है सिक्योरिटीज प्रीमियम हैव यू यूज्ड इट इज एनी एडिशनल सिक्योरिटी प्रीमियम कमिंग इन नो नेक्स्ट इज रिवैल्यूएशन रिजर्व ओपनिंग बैलेंस कुछ नहीं था ये लैंड एंड बिल्डिंग को अपवर्ड रिवैल्यू किया है 220 से 360 पे लेके 140 बढ़ गया और कुछ है लास्ट में पीएनएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बना के इसमें जो लास्ट में क्लोजिंग बैलेंस आएगा या उसको यहां लाना पड़ेगा तो मैं लिख के रख देता हूं सो आई कांट टोटल इट एज ऑफ नाउ मूविंग अहेड 1C है क्या पूरे क्वेश्चन में कहीं मार्क किया 1C 1D 2A लॉन्ग टर्म बोरिंग्स 10% अमाउंट और कहीं 2A लिखा है कहीं नहीं लीव इट तो 2A 200 है ऊपर लिख देता हूं 2A देन 2B है नहीं अदर करंट नॉन करंट लायबिलिटीज नहीं यानी 2C 2D मार्क किया है क्या तो वे स्क्रीन पे देखो भाई बाकी कुछ नहीं है खाली डिबेंचर्स है तो आउटर कॉलम 200 देन शॉर्ट टर्म बोरिंग 3A कहीं मार्क किया है नहीं नील 3B ट्रेड पेबल्स है चलो नीचे आ जाते हैं शेड्यूल में ट्रेड पेपर सीधा 52 चलो ऊपर जाएं ऑन द स्क्रीन प्लीज 52 देन अदर करंट लायबिलिटी 3C है 3C मार्क किया है कहीं भी एडजस्टमेंट भी देख रहे हो ना ट्रायल बैलेंस एडजस्टमेंट सब 3C नहीं ऑन द स्क्रीन प्लीज आउटर कॉलम 52 आई कांट मेक द ओवरऑल टोटल बिकॉज यहां पेंडिंग है अच्छा ये नहीं है ये भी नहीं है yes,
नहीं, ये चैप्टर में नहीं चलेगा, और कोई चैप्टर रहेगा अमालगमेशन ऑफ कंपनीज, मर्जर्स, ये वो एक्विजिशंस, वो सब चैप्टर में जितने हेडिंग्स में अमाउंट है उतना लिखो, बाकी के हेडिंग स्किप कर दो, चलेगा। स्पेसिफिकली कंपनी पैनल अकाउंट पूछा है तो वो फॉर्मेट आता है, बताना पड़ेगा। नाउ 4A, प्रॉपर्टी प्लांट एंड इक्विपमेंट्स। कॉस्ट, डेप्रिशिएशन, WDV, कॉस्ट को ग्रॉस ब्लॉक भी बोलते हैं, WDV को नेट ब्लॉक। कॉस्ट में ओपनिंग, एडिशन, डिडक्शन, क्लोजिंग। डेप्रिशिएशन में ओपनिंग, डिडक्शन, एडिशन, क्लोजिंग, ऐसे दिखाना होता है। पहले हमने वर्किंग नोट वैसे ही बनाए हैं। WDV 4A, लैंड एट कॉस्ट, ओपनिंग में था 220, बट एडिशन नहीं हुआ है, बट एडिशन इन वैल्यू हुआ है, मालूम रीवैल्यू किया 360, उस पर कोई डेप्रिसिएशन नहीं है। ओपनिंग 220 था, रिवैल्यूएशन के बाद 360 हो गया। और मैं यहां स्टार मार्क किया ये बताने के लिए कि भाई ये एडिशन एक्चुअली क्या है, अपवर्ड रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट है। एनी अदर 4A, प्लांट एंड मशीनरी। कॉस्ट क्या था, प्रोविजन फॉर डेप्रिसिएशन, क्रेडिट पे होगा ना वो, अरे डेबिट पे अगर प्लांट एंड मशीनरी, क्रेडिट पे उसका प्रोविजन होगा कितना है, तो 770 माइनस 172, तो ओपनिंग WDV। इस साल इसमें से कुछ बेचा है, हाँ वो सस्पेंस अकाउंट वाली स्टोरी नीचे लिखी थी, वहां हमने 4A लिख के रखा था। ये बताइए क्या लिख रहा है, कॉस्ट 10,000, एक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन 8,000 का बेच दिया, तो कॉस्ट में से डिडक्शन हो गया 10,000, डेप्रिसिएशन में डिडक्शन 8,000, तो WDV 2,000, और बेच के 4,000 सस्पेंस अकाउंट में डाला है, तो 2,000 प्रॉफिट है। टेल मी, कुछ नया तो खरीदा नहीं है तो, अच्छा और ये पहले ही दिन बेच दिया, तो पहले ही दिन मेरे पास अभी कितने प्लांट एंड मशीनरी का बचा था, कॉस्ट 760 ना, और डेप्रिसिएशन ऑन कॉस्ट बोला कितना, तो इस साल का एडिशन इन डेप्रिसिएशन है 760 का 10%, 76, सो फार सो गुड। ध्यान भी 172 ओपनिंग, लेस 8 डिडक्शन, एड दिस ईयर डेप्रिसिएशन। अरे देर आर पीपल हु आर नॉट रेडी टू यूज कैलकुलेटर, I have not brought 240, and now here 760 minus 240, 5, okay, and now totals, आपको बताना चाहूंगा बैलेंस शीट में कौन सा जाएगा, क्लोजिंग WDV का टोटल 880, बैलेंस शीट 880। गाइस, आई ऑल्सो हैव टू टेल यू वन मोर थिंग, इस साल का जो एडिशन है ना और डेप्रीम जो प्रोवाइड किया, वो डेप्रीम एंड अमोर्टाइजेशन 12 में भी जाएगा। यस, ओके, 4A खत्म। 4B है क्या, ये वाला इनटेंजिबल एसेट्स। 4C, 4D, 9, 4E, अच्छा क्वेश्चन में अगर सिर्फ इन्वेस्टमेंट बोला
तो नॉन करंट इन्वेस्टमेंट या करंट इन्वेस्टमेंट बताया नहीं है तो नॉन करंट लेना है। डेफर्ड टैक्स नील, 4G, 4E, नहीं तो सीधा 4 का टोटल ऑटो कॉलम 880। करंट इन्वेस्टमेंट 5A कहीं भी लिखा है, आपने लिखा है 5B लिखा है, लिखा है। फाइव बी इन्वेंट्रीज 86। चलो फिर ऊपर लिख दूंगा बाद में। 5C ट्रेड रिसीवर्स दिया हुआ है सीधा सीधा। और कुछ इसमें लिखा है 5C कहीं पे भी, वर्किंग नोट वगैरह? 5D कैश एंड कैश इक्विवेल उसमें था, बैंक बैलेंस और कुछ नहीं। फिर फाइव वाली सीरीज खत्म, श्योर? यस। ओके तो इधर 5B सी एंड डी 86, 96, 20 बाकी नहीं है, टोटल 202। अच्छा एसेट साइड में तो दो ही था ना, नॉन करंट एसेट्स एंड करंट, दोनों का टोटल बाहर मालूम है 1082। नो कंटिंजेंट लायबिलिटी, ओके। मूविंग अहेड, रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस 7, सेल्स है बस। फिर अदर इनकम है, कौन सा? वो मशीन को बेच के कितना हुआ प्रॉफिट? 2000 रिमेंबर, हमने लिख के रखा होगा सब। 8 और कहीं 8 लिखा है? नहीं, 9 नहीं, 9A है, एडजस्टेड परचेस 320। देन 9B नहीं है, 10 इज लेबर कॉस्ट यानी एम्प्लॉय एक्सपेंसेस नहीं है, 11 फाइनेंस एक्सपेंस है, वो डिबेंचर इंटरेस्ट 20, उसमें कोई हिडन एडजस्टमेंट नहीं था, हमने चेक किया है। देन 12 डेप्रिसिएशन, अभी अभी मैंने बताया था इस साल का जो डेप्रिसिएशन एडिशन था वो ये वाला एडिशन इन डेप्रिसिएशन, इस साल कितना प्रोवाइड किया? 76। देन अदर एक्सपेंस 13 में तो बहुत चीजें लिखी, फैक्ट्री एक्सपेंस, एडमिन एक्सपेंस, सेलिंग एक्सपेंस, बस टोटल करते हैं 120। नाउ ये सब अभी पीएनएल में डालो, कहां है हम? सेवन हंड्रेड अदर इनकम 2। तो इधर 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 गाइस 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 टोटल इनकम 702। 9A था, बी नहीं था, 10 नहीं था, 11 में वो डिबेंचर इंटरेस्ट था 20, डेप्रिएशन 76, और अभी अभी अदर एक्सपेंस आया था 120 लास्ट में। गाइस ऑन द स्क्रीन ये सब का खर्चे का टोटल बाहर डाल दिया, एंड नाउ टोटल इनकम में से टोटल एक्सपेंस लेस करेंगे 166। टैक्स कुछ बताया नहीं, इनफैक्ट बोला है कि इग्नोर टैक्स, तो नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 166। गाइस नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहां आता है एप्रोप्रिएशन में। ओके पहले से पीएनएल का ओपनिंग बैलेंस कितना है? पीएनएल ओपनिंग बैलेंस ट्रायल बैलेंस में 72। 166 इस साल और कमाया, इसमें से गाइस एप्रोप्रिएशन है, इसमें से थोड़ा हमने डिविडेंड इंटरिम डिविडेंड बांटा है, अभी कितना बचेगा? और ये वो 220 है जो जाएगा इधर क्लोजिंग बैलेंस ऑफ पीएनएल रिजर्व एंड सरप्लस, एंड नाउ रिजर्व एंड सरप्लस टोटल 5।
okay? On the screen. यहां 530 लिखना बाकी है, टोटल एंड गाइस 830 प्लस 200 प्लस 52, ये देखो लायबिलिटी का टोटल 1082, एसेट का टोटल ऑलरेडी 1082 था, बैलेंस शीट टैलीज। गो अहेड,